हेलो दोस्तों, वेलकम टू माय यूट्यूब चैनल। देखिए, मेरे पास अभी यूट्यूब का वीडियो शूट करने के लिए कोई विशेष सामान नहीं है। ना तो माइक, ब्लूटूथ माइक है और न ही स्टैंड है, इसलिए मेरी आवाज़ कभी बड़ा, कभी हाई और लो हो रहा होगा। इसके लिए क्षमा चाहता हूँ। और कभी कभी ये मैं ओपन ओपन कैमरा से ये वीडियो शूट करता हूँ, जिससे लाइट भी अप डाउन होता है। इसके लिए सॉरी। और ये वीडियो देखने के लिए आप लोगों का बहुत बड़ा आभारी हूँ मैं। और यूट्यूब चैनल को मेरा सब्सक्राइब कीजिए और ढेर सारे लोगों तक की मेरी जानकारी पहुंचाए, जिससे आप लोगों को फायदा हो। धन्यवाद।